इंक्रीज लग रहा है अभी बॉडी में 30%। 30% इंक्रीज लग रहा है माता जी को। माता जी चल नहीं सकते थे पहले, इससे चलते थे इसके सहारे से। और अभी हमने माता जी के सारे बोन्स को क्रैक किया है, जिससे कि वो बोन्स में जो इरेगुलर ब्लड था वो सारा का सारा फ्लो हुआ है। सर ऐसे कैमरा इरेगुलर बोन्स जो थी उसको रेगुलर किया है, और जो ब्लड फ्लो नहीं हो पा रहा था वो ब्लड फ्लो करवाया है। अभी माता जी देखो सीधे के सीधे खड़े हैं। चलो माता जी थोड़ा सा आगे चलो। आप ये ट्रीटमेंट किस चीज़ को बताना चाहोगे? हाँ, जो दुखी है उसको बताओगे। ठीक है, चलो आप चल के देखो। चलते थे सर ऐसे पहले चलते थे? मतलब घर में सिर्फ चलते रहे ऐसे घर में। थोड़ा पीछे रहना उनके, थोड़ा सा पीछे रहना, नहीं तो गिर जाएंगे तो। नहीं नहीं, हाँ पीछे। बैलेंस नहीं रहेगा ना कभी। बैलेंस सही है। अब बैलेंस सही है ना। मैं नहीं पकड़ रहा। चलो अभी हमारे चैनल को कुछ बताना चाहोगे आप? आगे अच्छे आगे से ले लो सर। बताओ योगा क्रम में कैसा लग रहा है, आप कैसा महसूस कर रहे हैं? आपको सही करके भेजेंगे पूरा, ठीक है? हाँ, लकड़ी छुड़वा देंगे आपकी। आप थोड़ा सा सहयोग करो, मदद करो, और आपको पूरा ट्रीटमेंट दे देंगे जिससे कि स्वस्थ हो जाए। ठीक है, ठीक है, ठीक है। जय हिंद, जय भारत। ओम।